सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन यानी घंटी को और पाएं लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हेल्थ जागरण में। मेरा नाम है भूमिका और अभी आप देख रहे हैं आयुर्वेदिक ज्ञान। दोस्तों, आज हम जानेंगे बच्चे को सर्दी खांसी होने पर अपनाए जाने वाले 3 घरेलू उपाय। तो आइए जानते हैं। पहला उपाय, हल्दी का नस्य देने से तथा 1 ग्राम सीतोपलादी चूर्ण पिलाने से अथवा अदरक व तुलसी का 2-2 मिलीलीटर रस 5 ग्राम शहद के साथ देने से लाभ होता है। दूसरा उपाय, 1 ग्राम सौंठ को दूध अथवा पानी में घिसकर पिलाने से कफ निकल जाता है। तीसरा उपाय, नागर बेल के पान में आरंडी का तेल लगाकर हल्का सा गरम करके छोटे बच्चे की छाती पर रखकर गरम कपड़े से हल्का सेक करने से बालक की छाती में भरा कफ निकल जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आप नए हैं तो हमारे इस चैनल हेल्थ जागरण को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। धन्यवाद।